الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات سامعین اور ناظرین ایک دو دن کے اندر یہ مہینہ شروع ہو رہا ہے اور یہ مہینہ ذوالحجہ کا بہت ہی محترم مہینہ ہے بڑی عظمت والا مہینہ ہے اور اس کے فضائل اللہ جل جلالہ نے اپنی کتاب مقدس قرآن کے اندر بھی بیان فرمائے ہیں اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے فرامین کے اندر بہت سے فضائل اس مہینے کے بیان فرمائے ہیں لیکن ہم مسلمان اس مہینے کے قدر ہم سے نہیں ہو سکتی اور جس طرح کے اعمال اس مہینے میں ہمیں کرنے چاہیے وہ ہم نہیں کر سکتے اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ہمارے سامنے اس مہینے کے فضائل پوری طرح سے نہیں ہوتے تو آج کی اس نشست میں ذوالحجہ کے فضائل پورے مہینے کے جو فضائل آئے ہیں ایک تو ہے کہ اس کے آخری عشرے کے فضائل ہیں وہ الگ ہیں اور خود اس پورے مہینے کے فضائل جو اللہ جل جلالہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں وہ آج کی اس مختصر سی نشست میں وہ عرض کر رہے ہیں تو اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ کہ بے شک مہینوں کی تعداد اللہ جل جلالہ کے نزدیک فرمایا کہ 12 مہینے ہیں اللہ تعالیٰ کی کتاب میں یوم خلق السماوات والارض جس دن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا ہے اس وقت سے مہینوں کی تعداد 12 ہے یعنی یہ کسی انسان کے بنائے ہوئے نہیں ہے یہ تعداد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ تعداد بنائی ہے منہا اربعۃ حرم ان 12 مہینوں کے اندر سے 4 مہینے ایسے ہیں جو عزت والے ہیں ادب والے ہیں احترام والے ہیں ذالک الدین القیم یہی درست دین ہے سیدھا دین ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم لہذا ان مہینوں میں تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو اب یہاں 4 مہینوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محترم فرمایا ہے یہ 4 مہینے کون سے ہیں ان کی تشریح خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے فرمان میں فرمائی ہے اور فرمایا کہ یہ 4 مہینے جو تھے وہ 3 متوالیات ہیں لگاتار ہیں اور ایک جو مہینہ وہ الگ ہے 3 جو لگاتار ہیں وہ ذوالقعدہ کا مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ اور محرم الحرام کا مہینہ ہے اور چوتھا مہینہ رجب المرجب کا مہینہ تو یہ 4 مہینے جن میں ذوالحجہ بھی داخل ہے زمانہ جاہلیت میں اسلام سے بھی پہلے یہ مہینے محترم چلے آ رہے ہیں اور ہمیشہ سے جو ہے ملت ابراہیمی کے اندر ان مہینوں کا ادب اور احترام ہوتا رہا ہے تو اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جن 4 مہینوں کا ذکر فرمایا ان میں ذوالحجہ کا مہینہ بھی داخل ہے تو یہ مہینہ بھی محترم ہے عزت والا ہے عظمت والا ہے قابل احترام ہے تو لہٰذا ہمیں اس مہینے کی قدر کرنی چاہیے دوسری جگہ اللہ کے نبی یہ ارشاد فرماتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے یہ مسند احمد کے اندر یہ روایت ہے جس کے اندر اللہ کے نبی یہ فرماتے ہیں کہ حضرت جابر رضی اللہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج کے اندر یہ فرمایا کہ ایو یوم اعظم حرمت صحابہ سے پوچھا کہ کون سا دن سب سے زیادہ حرمت والا ہے حرمت کے اعتبار سے سب سے زیادہ عظیم دن کون سا ہے تو صحابہ نے عرض کیا یومنا ھذا اے اللہ کے رسول ہمارا آج کا دن سب سے زیادہ عزت والا ہے 9 یا 10 ذوالحجہ کا دن تھا اس میں صحابہ نے عرض کیا پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ ایو شہر اعظم حرمت سب سے زیادہ عزت والا مہینہ کون سا ہے قابل احترام مہینہ کون سا ہے ادب اور احترام سے کے اعتبار سے عظیم مہینہ کون سا ہے تو قالوا شہرنا ھذا صحابہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول ہمارا یہ مہینہ یعنی ذوالحجہ کا یہ مہینہ سب سے زیادہ عزت والا عظمت والا احترام والا ہے پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ ایو بلد ھذا ایو بلد اعظم حرمتا سب سے زیادہ عزت اور عظمت والا کون سا شہر ہے
तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि बलदुना हाजा, हमारा ये शहर है सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला है, यानी मक्कतुल मुकर्रमा। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था, इन्ना दिमाअकुम व अमवालकुम अलैकुम हरामुन का हुर्मत यौमिकुम हाजा फ़ी शहरकुम हाजा व फ़ी बलदिकुम हाजा। कि जिस तरह फरमा ए सहाबा मुसलमान, जिस तरह ये महीना हुरमत वाला है, ये दिन हुरमत वाला है, ये शहर हुरमत वाला है, इसी तरह से तुम्हारे लिए एक दूसरे के खून, एक दूसरे के माल भी इज्जत वाले हैं, हुरमत वाले हैं। तो इस हदीस पाक के अंदर भी हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस महीने ज़िलहज्जा के महीने के बारे में सहाबा ने फरमाया कि अज़मत वाला है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसकी तस्दीक फरमाई है। और अबू सैद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक रवायत है जिसको इबन माजा ने अपनी जो है वो किताब में जिक्र फरमाया है, सुनन इबन माजा के अंदर ये रवायत है कि हज़रत अबू सैद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हज्जतिल वदा, के हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हज्जतुल वदा के मौके पर इरशाद फरमाया, अला इन अहरमल अय्याम यौमकुम हाज़ा, के सबसे ज़्यादा दिनों में सबसे ज़्यादा मोहतरम दिन वो ये आज का दिन है, यानी 9 या 10 ज़िलहज्जा का दिन है। फिर फरमाया, इन अहरम शुहूर शहरकुम हाज़ा, के सबसे ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम वाला महीना ये तुम्हारा महीना है। अला व इन अहरम अलबलद बलदकुम हाज़ा, और सबसे ज़्यादा इज़्ज़त और अज़मत वाला शहर ये तुम्हारा शहर है। तो इस हदीस पाक के अंदर भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि इन अहरम शुहूर शहरकुम हाज़ा, के सारे महीनों से ज़्यादा इज़्ज़त वाला, अज़मत वाला, काबिल एहतराम महीना ये ज़िलहज्जा का महीना। तो इसलिए हमें इस महीने की कदर करनी चाहिए, इसके अंदर इबादत करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करें और जो है वो रोज़े भी रखें, और इसी तरह से कुरान पाक की तिलावत का, जिक्र व अज़कार का भी अहतमाम हम करने की कोशिश करें। और एक तीसरी रवायत है हज़रत अबू सैद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, ये जिस शोबल ईमान के अंदर ये रवायत है कि जिसके अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सैयदु शुहूर शहरु रमज़ान, के महीनों का सरदार तो रमज़ान का महीना है, और फरमाया कि वो आज़म व हुर्मतन ज़ुल्हिज्जा, और इन तमाम महीनों में सबसे ज़्यादा अदब वाला, एहतराम वाला, अजमत के एतबार से बड़ा महीना वो ज़ुल्हिज्जा का महीना है। तो इस रिवायत के अंदर भी अल्लाह के नबी ने ज़ुल्हिज्जा के महीने की फजीलत बयान फरमाई। इसके अलावा हज़रत काब अहबार रज़ी अल्लाह तआला से मौकूफ़न रिवायत है, वो फरमाते इख्तार अल्लाहुल बिलाद, कि अल्लाह ताला ने शहरों को पसंद किया, फ़अहब्बुल बिलाद इलल्लाही अलबलदुल हराम, अल्लाह ताला को सबसे तमाम शहरों में सबसे ज़्यादा महबूब अल्लाह सुबहाना व ताला के नज़दीक वह बलदुल हराम है, हुरमत वाला शहर मक्कतुल मुकर्रमा है। वख्तार ज़मान, और अल्लाह ताला ने ज़माने को भी पसंद फरमाया, फ़अहब्बुल ज़मान इलल्लाही अशहरुल हुरम, और तमाम ज़मानों में सबसे ज़्यादा महबूब ज़माना अल्लाह सुबहाना व ताला के नज़दीक ये हुरम अशहरुल हुरम, हुरमत वाले 4 महीने, यानी ज़ुल्क़ादा, ज़िलहज्जा और मुहर्रम और रजब का महीना ये अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ज़्यादा मोहतरम है। और फिर फरमाया कि इन 4 मोहतरम महीनों के अंदर भी सबसे ज़्यादा जो इज़्ज़त वाला महीना है वो ज़ुल्हिज्जा का महीना है। फरमाया, अहब्बुल अशहरुल हुरम इलल्लाह ज़ुल्हिज्जा, और इन 4 हुरमत वाले महीनों में अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब महीना वो ज़ुल्हिज्जा का महीना में है। वह अहब्बु ज़बिल हिज्जत इलल्लाह अशहरुल अव्वल, और फिर इस ज़िलहज्जा के महीने में भी इसका पहला अशरा जो है अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब है। और फिर फरमाया, वख्तार अल्लाहुल अय्याम, अल्लाह ताला ने दिनों को भी पसंद फरमाया, फ़अहब्बुल अय्याम इलल्लाह यौमुल जुमा, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब जो है वो जुमे का दिन है। फिर मैं वख्तार लयाली मिन्हा, और अल्लाह ताला ने दिनों की रातों को भी पसंद फरमाया है, फ़अहब्बुल लयाली इलल्लाह लैलतुल क़द्र, तमाम रातों में सबसे ज़्यादा पसंद अल्लाह सुबहान व ताला के नज़दीक वो लैलतुल क़द्र की रात है। वख्तार साआत, अल्लाह ताला ने साआत को भी, घंटों को भी पसंद किया, घड़ियों को, औकात को अल्लाह ने पसंद फरमाया, अहब्बुस साआत लैल व नहार इलल्लाह साआतुस सलावातिल मक्तूबात, तो दिन और रात के तमाम औकात में अल्लाह सुबहाना व ताला को सबसे ज़्यादा महबूब वो औकात हैं, वो टाइम हैं जो बंदा जो है वो फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए इस्तेमाल करता है। तो फ़राइज़ के जो औकात हैं, फ़र्ज़ नमाज़ों के जो वक्त हैं, ये अल्लाह ताला को तमाम औकात में सबसे ज़्यादा पसंदीदा है।
फिर मैं वख्तार अल्लाहुल कलाम, फिर अल्लाह ताला ने गुफ्तगू और कलाम को पसंद फरमाया, फअहब्बुल कलाम इलल्लाही ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व सुभानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह। तो कलाम को अल्लाह ने पसंद फरमाया तो तमाम जितने कलाम हैं उनमें सबसे ज़्यादा महबूब तरीन कलाम अल्लाह के नज़दीक वो ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वल्हम्दुलिल्लाह व सुभानल्लाह, ये चार कलिमात अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इन चार रिवायात के अंदर जो है हम इस ज़ुलहज्जा के महीने की फजीलत जो है हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है। लिहाजा है मेरे भाई और दोस्तों अजीज़ों, तमाम सुनने वाले देखने वालों से गुजारिश है कि हम इस महीने की कदर करें। जिस तरह रमज़ान के महीने के अंदर हम इबादत करते हैं, अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश करते हैं, लिहाजा इन दिनों की भी हम कदरदानी करें, इनके अंदर इबादत करें, अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत करें, नवाफिल का अहतमाम करें, दुरूद शरीफ का अहतमाम करें, ज़िक्र तस्बीहात का अहतमाम करें। और ज़िक्र में ये चार कलिमात जो हैं सुबहानल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब हैं, तो इन कलिमात के साथ अल्लाह ताला को याद करें। अल्लाह ताला मुझे आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।